एक बहुत पुराना और घना जंगल था। वहां इतने ऊंचे ऊंचे पेड़ थे कि लगता था मानो वो आसमान को छूने की कोशिश कर रहे हों। उनकी घनी पत्तियों से सूरज की रोशनी भी मुश्किल से जमीन तक पहुंच पाती थी। इसी विशाल जंगल में एक दिन हवा का एक तेज झोंका आया। वो अपने साथ एक बहुत ही नन्हा, बहुत ही मामूली सा बीज उड़ाकर ले आया। वो बीज हवा में इधर उधर डोला और फिर धीरे से जमीन पर आ गिरा। वो उन बड़े बड़े पेड़ों के नीचे कुछ खुरदरे पत्थरों के बीच में पड़ा हुआ था। बीज ने अभी आंखें खोली ही थीं कि पास पड़े एक बड़े से पत्थर की आवाज आई। अरे, इसे तो देखो, कितना छोटा सा है ये। हवा ने इसे यहां लाकर फेंक दिया है। पत्थर ने उसका मजाक उड़ाया। उसके पास पड़ा दूसरा पत्थर भी बोला, हाँ सही कहा, ये भला यहां क्या करेगा? इतनी कठोर जमीन में हम पत्थरों के बीच, ये तो कुचल कर ही रह जाएगा। ऊपर खड़े विशाल पेड़ों ने भी नीचे झांका। उनमें से एक, जो सबसे पुराना और घमंडी था, अपनी पत्तियों को सरसराते हुए बोला, हमारी ऊंचाई देखो, हमारी जड़ें देखो, कितनी गहरी हैं। हम इस जंगल के राजा हैं और तुम एक धूल के कण जैसे। क्या तुम सोचते हो कि तुम कभी हमारी तरह बन पाओगे? ये नामुमकिन है। सारे पेड़ और पत्थर उस नन्हे बीज पर हंसने लगे। उनकी हंसी की गूंज पूरे जंगल में फैल रही थी। वे सब उसे यकीन दिला रहे थे कि उसका कोई भविष्य नहीं है, कि वो हमेशा छोटा और कमजोर ही रहेगा। नन्हा बीज ये सब सुन रहा था, पर वो चुप रहा। उसने पलटकर कोई जवाब नहीं दिया। वो जानता था कि इन पत्थरों और पेड़ों से बहस करने का कोई मतलब नहीं है। उसकी लड़ाई शब्दों से नहीं बल्कि अपने काम से थी। उसने फैसला किया कि वो अपनी सारी ऊर्जा, अपनी सारी ताकत सिर्फ एक ही काम में लगाएगा, बढ़ने में। उसने धीरे धीरे खुद को मिट्टी में दबाना शुरू किया। ये आसान नहीं था। जमीन कठोर थी और पत्थर उसे रास्ता नहीं दे रहे थे, पर वो लगा रहा। उसने अपनी नन्ही सी जान से पूरी ताकत लगाकर मिट्टी में अपनी जगह बनाई। फिर मौसम बदलने लगे। गर्मियों में सूरज आग बरसाता, जमीन तपकर पत्थर जैसी हो जाती, पर बीज ने हार नहीं मानी। वो जमीन के अंदर की नमी को ढूंढता रहा, उसे सोखता रहा, ताकि वो जिंदा रह सके। फिर बारिश का मौसम आया। आसमान से मूसलाधार पानी बरसा। ऐसा लगता था मानो बाढ़ आ जाएगी। कई छोटे मोटे पौधे उस पानी के बहाव में बह गए, पर वो बीज मिट्टी को कसकर पकड़े रहा। उसने उस पानी को बोझ नहीं, बल्कि अपनी ताकत बनाया। उसने हर बूंद को पिया और अपनी जड़ों को और मजबूत किया। सर्दियां आईं, कड़ाके की ठंड पड़ी, सब कुछ जमसा गया। पर जमीन के नीचे वो नन्हा बीज अपनी गर्मी को संजोए सही वक्त का इंतजार करता रहा। उसने तूफानों का सामना किया, आंधियों को झेला, पर वो अपनी जगह से हिला नहीं। वो चुपचाप, बिना किसी से शिकायत किए बस अपना काम करता रहा। कई मौसम बीत गए, सालों गुजर गए। अब जंगल में किसी को वो नन्हा बीज याद भी नहीं था। पत्थर और पेड़ अपनी ही दुनिया में मग्न थे। लेकिन फिर एक दिन एक चमत्कार हुआ। जिस जगह पर वो बीज गिरा था, वहां की मिट्टी में एक हल्की सी दरार पड़ी और उस दरार को चीरकर एक छोटी सी हरी हरी कोंपल बाहर निकली। वो बहुत नाजुक थी, पर उसमें एक नई जिंदगी की चमक थी। जिन पत्थरों ने कभी उसका मजाक उड़ाया था, उन्होंने हैरानी से उसे देखा। ये कहां से आया? वे एक दूसरे से पूछने लगे। वो कोंपल रुकी नहीं, वो हर दिन थोड़ी और बड़ी होती गई। सूरज की रोशनी लेकर, बारिश का पानी पीकर वो धीरे धीरे एक छोटे से पौधे में बदल गई। फिर वो पौधा और बड़ा हुआ, उसकी टहनियां निकलीं, पत्ते आए। देखते ही देखते वो एक मजबूत पेड़ बन गया। अब वो एक विशाल, घना और मजबूत पेड़ था। उसकी शाखाएं आसमान में दूर तक फैली थीं। उसकी जड़ें जमीन में इतनी गहराई तक चली गई थीं कि बड़े बड़े तूफान भी उसे हिला नहीं सकते थे। अब उस पेड़ की छांव बहुत घनी थी। जब भी कोई मुसाफिर जंगल से गुजरता और थक जाता, तो वो उसी पेड़ की छांव में आकर आराम करता। बच्चे उसकी शाखाओं पर खेलते, पंछियों ने उस पर अपने घोंसले बना लिए थे। वो पेड़ अब सबको सहारा दे रहा था। वही पत्थर जो कभी उस बीज पर हंसते थे, अब गर्मी से बचने के लिए उसी की छांव में पड़े रहते थे। और वो घमंडी, ऊंचे पेड़ अब उसे बराबरी की नज़र से देखते थे। ये कहानी हमें एक बहुत ज़रूरी बात सिखाती है। जब आप अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करने का सपना देखते हैं, तो आपकी शुरुआत अक्सर बहुत छोटी होती है। हो सकता है लोग आपको देखकर हंसें, आपका मजाक उड़ाएं और कहें कि ये तुमसे नहीं होगा। उस वक्त उन लोगों की बातों से परेशान मत होना। उस नन्हे बीज की तरह चुप रहना और अपना सारा ध्यान अपने काम पर लगाना।
मेहनत और लगन से हर मुश्किल को पार किया जा सकता है, क्योंकि महान बनने के लिए शुरुआत हमेशा छोटी ही करनी पड़ती है। याद रखना, दुनिया का हर विशाल पेड़ कभी ना कभी एक छोटा सा बीज ही था,